छोटी क्यूट क्यूट सी झुमके जो है ना इतने क्यूट लगे ना कि बस क्या ही बताऊं। खैर नेक्स्ट मैं ओपन करने वाली हूँ ये वाली प्यारी सी बास्केट, तो जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पर मेरे पास है ये परफ्यूम, ये बहुत प्यारे से कड़े। मेरे पास छोटी छोटी क्यूट क्यूट सी सिल्वर में चूड़ियाँ। ग्रीन के जितने भी शेड्स होते हैं ना मुझे बहुत पसंद है, और ये वाला शेड तो मेरा मोस्ट फेवरेट है। नेक्स्ट है मेहंदी, और ये तो बहुत मेरे ख्याल से मस्ट होता है, ईदी हो या गिफ्ट हो, ससुराल की तरफ से जो भी आता है उसका ना मेहंदी तो मस्ट है। और जब से ये मेहंदी लगी हुई ना हाथ में तो बिल्कुल दुल्हन दुल्हन वाली फीलिंग्स आ गई, बट बहुत प्यारी फीलिंग्स है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये है क्लच, प्रिटी, ये कितना प्यारा है। ये बहन की बैग कलेक्शन में ना ये दोनों भी ऐड हो चुके हैं जो कि बहुत ज्यादा प्यारे हैं। यहाँ